जय हिंद दोस्तों, मैं संजू सर सीजी कंपटीशन हब के आपके अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये पहली बार हुआ है कि हाउसिंग बोर्ड, रामनगर, सुपेला इन सब एरिया में कोई संस्था आपके लिए सेवा कर रही है और कोई बड़ी संस्था जो है सेक्टर ना जाकर आपके बीच में रहकर जहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी है वहां पे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करा रही है। तो जिन भी बच्चों को एनटीपीसी, रेलवे, एसएससी, व्यापम जिनकी भी तैयारी करना है वो हमारी संस्था के साथ जुड़ सकते हैं। 3 दिन की फ्री डेमो क्लास है, आप चाहे तो फ्री डेमो क्लास ले सकते हैं। अगर आपको लगे कि आपके लेवल की पढ़ाई हो रही है, इस पढ़ाई को पढ़ के आपके एग्जाम्स क्रैक हो सकते हैं, तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज कोई मैंडेटरी नहीं है, लेकिन हाँ डेमो क्लास लेने के लिए आप अवेलेबल हो सकते हैं। और आइए खुले दिल से आपका स्वागत है कि डेमो क्लास लीजिए और अपने आप को